दरअसल आज जब मेरे सारे कबूतर खुले हुए होते हैं कि तभी अचानक से हमारी छत पर एक नया कबूतर आकर बैठ जाता है और ये कबूतर मुझे कुछ ज्यादा ही प्यासा लग रहा था, इसीलिए मैं इस कबूतर को पानी दिखाकर पकड़ने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ये कबूतर पानी पीकर दोबारा से ऊपर बैठ जाता है। इसीलिए मैं इस कबूतर को काफी तरीके से पकड़ने की कोशिश करता हूँ और काफी देर की मेहनत के बाद मैं इस कबूतर को पकड़ ही लेता हूँ। और जैसे ही मैं इस कबूतर को पकड़ता हूँ कि तभी एक लड़का मेरे पास आके कहता है कि ये कबूतर तो मेरा है। कमेंट करके बताओ क्या मुझे इस लड़के को ये कबूतर देना चाहिए या फिर नहीं।